बच्चों का काढ़ा जब बच्चे लोग को रात में खांसी आने लगता है तो उसके लिए क्या उपाय है। ये मैंने तुलसी लीव्स डाला हुआ है, इसमें तुलसी डाला हुआ है, थोड़ा सा अजवाइन डाला हुआ है, थोड़ा सा हल्दी डाला हुआ है। अब मैं इसको मीडियम आंच में 10 से 15 मिनट के लिए पकाऊंगी। फिर जब ये पक करके बहुत थोड़ा सा रह जाएगा तो इसको स्ट्रेन करके, मतलब छान करके, मैं इसमें थोड़ा सा शहद मिला करके अपनी बेटी को दूंगी। ठीक है, जिससे कि इसका खांसी, जो रात को सूखी खांसी होती है, कभी कभी बच्चे लोग को ब्रीदिंग में तकलीफ़ होता है और पूरा का पूरा नींद डिस्टर्ब होने लगता है, तो ये रेमेडी ट्राई करने से बच्चे लोगों को खांसी में काफ़ी आराम मिलता है।